ये आवाज़ सुनी? बचपन से सुना होगा कि उंगलियां चटकाने से आर्थराइटिस होता है या हाथ कांपने लगता है, पर डरने की ज़रूरत नहीं है। दरअसल हमारे जॉइंट्स के बीच में एक लिक्विड होता है जो ग्रीस का काम करता है। जब हम उंगली खींचते हैं तो वहाँ गैस का बबल बनता है और वो चटक आवाज़ हड्डी टूटने की नहीं बल्कि उन बबल्स के फूटने की आवाज़ होती है। एक बंदे ने तो 60 साल तक अपनी उंगलियों चटकाई और उसे कुछ नहीं हुआ, तो बिंदा